चने में फल आना शुरू, साथ ही फंगस की प्रॉब्लम भी बढ़ने लगी। इसमें अपन फंगस से बचाने के लिए फंगीसाइड और फूल की दवा इसमें अपन डालेंगे फेंटेक। साथ में इल्ली का भी प्रकोप गर्मी बढ़ने से बढ़ने लगा है, जिसकी रोकथाम के लिए अपन इसमें अलीका का उपयोग करेंगे।